जी नमस्कार। आज 3 जुलाई है। अभी सुबह का समय है। मैं अपने तालाब पे आया हूँ। अभी देख रहे होंगे कि ऊपर तालाब पे मछलियाँ चल रही हैं। इसका मुख्य कारण है ओवर स्टॉकिंग। इस तालाब के साइज के हिसाब से इसमें बच्चे जो हैं बहुत ज़्यादा हैं। इसमें 6000 के आसपास बच्चे हैं। अभी तक कोई मोर्टेलिटी नहीं हुई है क्योंकि वाटर पैरामीटर मैंने मेंटेन करके रखा है। इस पे क्लोज मॉनिटरिंग कर रहा हूँ मैं सुबह शाम। वाटर पैरामीटर परफेक्ट है, फिर भी मछलियाँ ऊपर आई हुई हैं। कारण एक ही है कि मछलियों को जितनी ऑक्सीजन की ज़रूरत है उससे कम यह तालाब बना रहा है। कंजम्पशन ज़्यादा है, सप्लाई कम है। अब बाहर से इसको ऑक्सीजन दिया जाए, इसका एक ही ऑप्शन है जो मैं दे नहीं रहा हूँ। उसके लिए एरेटर चलाना पड़ेगा मुझे। खैर अभी आधे घंटे में मछलियाँ सब नीचे चली जाएंगी क्योंकि सूर्योदय हो रहा है। और देखिए सूरज भगवान दर्शन दिए हैं तो 1 घंटे के अंदर सब मछलियाँ ऊपर चली जाएंगी क्योंकि 1 घंटे में धूप होगा, फोटोसिंथेसिस होगा, तालाब में ऑक्सीजन बनेगा। लेकिन अभी तो मछलियाँ ऊपर है, कोई मोर्टेलिटी नहीं हुई है, अच्छी बात है। तो मैं आपको क्लोज करके दिखा देता हूँ कैसे मछलियाँ सब चल रही। देखिए सब ऊपर गैस्पिंग कर रही हैं। देखिए मैं शांत हूँ, मैं आवाज़ कर रहा हूँ तो मछलियाँ टेंशन में आ रही हैं। सभी मछलियाँ ऊपर है। अभी 250-300 ग्राम की मछलियाँ हैं। 200 से 300 ग्राम की साइज है इनका। रूपचंदा है। जनरली ये ऊपर नहीं आती है। जनरली ये मछली ऊपर नहीं आती है क्योंकि आईएमसी के मुकाबले ये इसको कम ऑक्सीजन चाहिए होता है, जो मैंने ऑब्जर्व किया है। अगर तालाब में ऑक्सीजन कम होता है तो सबसे पहले आईएमसी ऊपर आती है और उससे ज़्यादा कम होता है तब ये जो पाकू बोलते हैं, रूपचंदा, जिसको पॉम्फ्रे भी बोलते हैं, ये ऊपर बाद में आती है। यानी इसका ऑक्सीजन जो है अभी 2 से 3 ppm हो गया होगा।